एक गांव के पास का खेत था। वहां एक मेहनती किसान रोज काम करता था। एक दिन खेत में हल हुए उसने देखा कि एक हिरण घायल पड़ा है। उसके पैर में कांटा चुभा था। किसान ने दया दिखाकर कांटा निकाला, पानी पिलाया। धीरे धीरे हिरण ठीक हो गया और जंगल लौट गया। कुछ दिनों बाद किसान के खेत सूखे से बर्बाद होने लगा। किसान उदास होकर सोच रहा था, तभी वही हिरण अपने झुंड के साथ आया। उन्होंने खेत के किनारे पानी का रास्ता खोदकर दिखाया, जिसे किसान ने पहले कभी नहीं देखा था। उस पानी से किसान की फसलें हरी भरी हो गई। किसान ने खुशी से कहा, दयालुता कभी व्यर्थ नहीं जाती। जिस पर दया करो वही एक दिन तुम्हें संभाल लेता है। फिर किसान रोने लगा क्योंकि अपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।